मसला दिया गोटा बैगण भजा देखिया जेतिकी यमी लगुच खायापाई मध्य सेतिकी टेस्टी लगे निहात भाव में आपण मैंने या ट्राए करेंगे। आज आपण मैंने सहित गोटा बैगण मसला देकी किपरि भाव में भजाटी बनइबे या आपण मैंने पखाल भात रे खातु किंबा गरम भात रे रुटी पराटारे मध्य बेस खाई परिबे। केवल गरम गरम भात सहित डाली आ ये मसला दिया गोटा बैगण भजा आउ कौनसी तरकारी आइटम आपणकर आवश्यक पड़ोनी जदि एमती आपण मैंने बैगण भजाटी बनइबे खाइबापी बहुत बढ़िया लगे। मतामत निहाती कमेंट सेक्शन में जनइबे किपरि भाव में आपण मानकु लागिला। भल लगिले लाइक शेयर निश्चित करनेबे। चैनल जदि प्रथम थर देखुचंती चैनल को सब्सक्राइब करनियंतु। वीडियो को जदि फेसबुक पेज देखुचंती पेज को फॉलो करनियंतु आ लाइक मध्य करनियंतु। मु एटी फ्रेश फ्रेश बैगण नेइची हाफ केजी रो धड़ा बैगण हो कि कला बैगण जहाँ भी आपन को पसंद नहीं पारे। बैगण को किपरि भाव में आपण मैंने काटिबे देखंतु मुंडी पाखक को हल्का हल्का भाव में आपण मैंने काटी नेबे। पछपटे पूरा चिरा लगई नेबे जेमिति भीतर आपण मैंने चेक करि परिबे कारण बैगण भितर पोक अंश थाए भल कि आपण मैंने चेक करके याकू पानी रे रखिबे नचेत कला पड़ी जिवो। सब गुडी को मु एठारे काटिके पानी दिहरे रखि नेछि। पुर दबापाई आम गोटे मसला बनइबा मसलार पुरटी बनइबा से मुझे धनिया गुंड गोटे बड़ चामच देइछि। या सहित अदा रसुण कंचा लंकार बटा देदेबा छेचा मसला मध्य दे पारिबे। कंचा लंका जेतिकी राग खाइबे से अनुसार आपण माने बाटिबे। आ नड़िया कोरा 2 चामच आपण माने देदेबे बहुत बढ़िया लागिबो। गोटे चामच गरम मसला गुंड गोटे चामच गोलमरिच गुंड देदेबा। या सहित काश्मीर लका गुंड गोटे चामच देदेबा। जीरा गुंड गोटे चामच देबे। हाफ चामच आपण मैंने हलदी गुंड देदेबे। स्वाद अनुसार लुण देदेबे। गोटे बड़ चामच मुझे सोरिष तेल देइछि। देला बेले भिडियोटी ऑफ हो जाइतिला सेथिपई आपण मैंने सोरिष तेल गोटे चामच देकी याको भल भाव में मिसई नेबे। देखंतु स्टफिंग दवा पई बिल्कुल हमर रेडी हो गला। बैगण को आपण मैंने पानी रु छाणीकी एभली भाव में यार मझिरे पूर देकी याको रेडी करनेबे। जेतिकी स्टफिंग लागिबो सेतिकी आपण माने देबे ओभर करके दे देबेनी। देखंतु एभली भाव में सब गुडी को मु एठारे पूरा देकी रेडी करनी आइछि। एबे चलंतु नेक्स्ट स्टेप रे देखिबा। पैन टी को गरम करके सेतिरे सोरिष तेल दे दबा। सोरिष तेल रे भजाटी भाजीबे बहुत बढ़िया लागिबो। तेल 2 ରୁ 3 चामच देदेबे। तेल टिके गरम हेबापी छाड़ा। गरम हेले पंचु फुटण हाफ चामच देबे। जदि भुसंग पत्र अच्छे भुसंग पत्र मध्य अल्प टिके देबे बहुत बढ़िया बास्ना हबो। पूरा देकी बैगण रखिथिले ताकू आपण माने देदेबे। गैस फ्लेम को हाई रखिबे। वर्तमान आपण माने हाई फ्लेम रे याको भाजिबे नचेत कंचा पड़ी जिवो। हाई फ्लेम रे आपण माने 2 मिनिट याको एपट सेपट करके टिके भाजी देबे। 2 मिनिट भाजिला परे गैस फ्लेम को मीडियम करके कवर करनेबे 2 मिनिट पई। देखंतु 2 मिनिट परे बैगण ऊपर भाग टिके भाजी हो गलानी। याको भल भाबे टिके गोळेई नबा। गोळेई कि आपण माने पानी 2 चामच पाखापाखि आपण माने पानी या ऊपर टिके छिंची देबे। बेसी पानी व्यवहार करिवे नै। पानी छिंचिकी गैस फ्लेम को मीडियम करके कवर करनेबे। 3 ରୁ 4 मिनिट कवर करला परे देखंतु बैगण आमर बढ़िया भाव में सीझी जाइछि। याको उल्टै नबा। पूरा सॉफ्ट हो जाइछि। धीरे धीरे आपण माने याको उल्टै नेबे। खाइबा पई बहुत बढ़िया लागिबो। निश्चित भाव में थरे आपण माने मसला देकी गोटा बैगण भजाटी ट्राए करंतु। आउ गोटे मिनिट पई याको कवर करनबा। या भितरे देखंतु डाली मध्य मु एटारे छुंक दे देइछि। देखंतु बैगण भजा बिल्कुल आम रेडी। गैस टी को बंद करनबा। गैस को बंद करके आपण माने लास्ट रे टिके खट्टा फ्लेवर आसिया पई लेंबू रस गोटे फाळ मु एठारे चिपुड़ देइछि। ता सहित आपण माने धनिया पत्र अल्प नड़िया कोरा ऊपर देकी टिके गार्निशिंग करनबा। देखिया पई जेतिकी सुंदर लागिबो खाया पई मध्ये सेतिकी यम्मी लागिबो। गरम गरम भात या सहित डाली बैगण मसला देकी गोटा भजा आउ कौन सी तरकारी आइटम आपणकर आवश्यक पड़ो नहीं जदि एमती आपण मैंने बैगण भजाटी भाजिबे। देखंतु मुझे सर्व करने बिल्कुल रेडी हो गला। या भात सहित खातु कि रुटी पराठा सहित खातु कि पखाल भात सबुथे बहुत बढ़िया लगे। मते तो बेस भल लगे। आपण मानक किपरि लगिला निहाती कमेंट सेक्शन में जनइबे। पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो रे। रहिली नमस्कार।